iPhone 12 अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। 2021 में यहाँ पर iPhone 12 को मैंने जस्ट रिसेंटली परचेस किया है फ्लिपकार्ट से। जो अभी फ्लिपकार्ट का दिवाली में ऑफ़र चल रहा था, उस ऑफ़र के बेसिस पे मैंने कि इसका अभी बिग बिलियन डे चल रहा था फ्लिपकार्ट का दिवाली की वजह से, दिवाली ऑफ़र। तो उसी के थ्रू यहाँ पर मैंने इसका एडवांटेजेस लेके इस आईफ़ोन 12 को परचेस किया है। और यहाँ पर जो ये आईफ़ोन 12 है, ये बहुत ही चीप प्राइस में मुझे अवेलेबल मिल गया फ्लिपकार्ट से। तो काफ़ी ज़रा अमेजिंग एंड अट्रैक्टिंग लुक के साथ में ये एक आईफ़ोन है। तो लेट मी शो यू और इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आपको कुछ भी डाउट होता है, कुछ भी क्वेरीज होती है वीडियो के रिलेटेड, तब डायरेक्टली आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इस इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है। वहाँ से जाके आप डायरेक्टली मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे विजिट कर सकते हैं और कुछ भी अगर आपको क्वेश्चंस होगा, डाउट्स होगा, तो डायरेक्टली आप मुझे इंस्टाग्राम पर ही पूछ सकते हैं। तो अभी यहाँ पर इस आईफोन 12 को अनबॉक्स करते हैं एंड इसका लुक देखते हैं एग्जैक्टली किस तरीके का लुक है। तो बेसिकली काफ़ी अमेजिंग है एंड चीप प्राइस में मिल गया, तो लेट्स अनबॉक्स इट। सो यहाँ पर जो आईफोन 12 मैंने परचेज़ किया है, ये डिफरेंट कलर है और ये कलर मेरे पास था ही नहीं, इसलिए मैंने यही कलर परचेज़ किया है विच इज़ पर्पल कलर। तो ये जो आईफोन 12 है, ये इसका मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही हुआ है, ये मेड इन इंडिया का है। सो नाउ लेट्स बॉक्स इट। वन, टू एंड थ्री। तो ये जो कलर है, ये है पर्पल कलर, जो बहुत ज़्यादा शाइन मारता है। इसमें और भी कलर्स अवेलेबल है, जैसे कि ब्लैक है, ब्लू है, रेड भी है, गोल्ड भी है, गोल्ड टाइप में भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो अट्रैक्टिंग लग रहा है वो है पर्पल कलर। और काफ़ी ज़्यादा शाइनी लुक के साथ में ये कलर परफेक्ट लगेगा, स्पेशली गर्ल्स एंड बॉयज़। स्पेशली गर्ल्स के हाथों में ये पर्पल कलर काफ़ी ज़्यादा सूट करेगा, इवन बॉयज़ भी इसको कैरी कर सकते हैं, दोनों के हाथों में सूट करेगा। यहाँ पर आईफोन 12 में मुझे एक प्रॉब्लम ये लगा कि इसमें कोई भी चार्जर अवेलेबल नहीं है और ये इसका नेगेटिव पॉइंट है। एंड जो मेन चीज़ है वही इसमें अवेलेबल नहीं है। इवन आईफोन 13 जो है उसमें भी चार्जर अवेलेबल नहीं है। तो ये आई डोंट नो, ये एप्पल कहते हैं कि इसके पीछे पॉजिटिव एनवायरनमेंट के लिए है, बट आई डोंट थिंक सो, इसके पीछे भी कुछ इनकम का सोर्स होगा। तो यहाँ पर बॉक्स में सिर्फ आपको ये टाइप सी केबल मिलता है, इसके साथ में कोई भी चार्जर नहीं मिलता है आईफोन 12 में और ना ही आईफोन 13 में। तो यहाँ पर आपको अलग से एप्पल का एक चार्जर आपको परचेज़ करना होगा, या तो बेटर है कि आप वायरलेस चार्जर परचेज़ कर लीजिए, जो ज़्यादा बेटर होगा। फ्लिपकार्ट पे आपको ईजिली अवेलेबल मिल जाएगा 20 वाट का एप्पल का चार्जर, आप आईफोन 12 के लिए परचेज़ कर सकते हैं। आप ज़्यादा बेटर होगा कि आप एप्पल के स्टोर में जाएँ अपने नियर बाय में और वहाँ से जाके आप इसे परचेज़ कर लें, बिकॉज़ ऑनलाइन बेसिस पे अगर आप परचेज़ करेंगे तो समटाइम्स माइट बी पॉसिबल होगा कि आपको ओरिजिनल चार्जेस बहुत कम मिले, बट एप्पल के स्टोर में जाके अगर आप परचेज़ करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा और आपको अच्छी प्राइस में चार्जर मिल जाएगा। सो उसके साथ में यहाँ पर ये एक है, जिसमें आपको मिलता है एक एप्पल का स्टिकर, दैट्स इट। और इसके साथ में ये है यूज़र मैनुअल्स। तो यहाँ पर ये जो स्टिकर है, इसे आप इजीली अपने मैक के पीसी पे भी लगा सकते हैं, इवन आप अपने आईफोन पे भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आईफोन पे ज़्यादा सूट नहीं करेगा ये। इसके अलावा बॉक्स में और आपको कुछ भी नहीं मिलता। तो ये जो आईफोन 12 है, ये हाथ में जब आप इसको कैरी करेंगे तो इसका लुक बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड डिसेंट है, और सबसे मेन बात तो ये एकदम लाइट वेटेड है। हाथ में जब आप इसको कैरी करेंगे तो आपको बिल्कुल भी ये वेटेड नहीं लगेगा, एकदम लाइट वेट के साथ में ये आपको अवेलेबल मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जैसे आप इसको ओपन करेंगे स्टिकर को, एंड देन द लुक विल लुक लाइक दिस। तो काफ़ी अट्रैक्टिंग लुक के साथ में ये आईफोन 12 है, और सबसे मेन बात तो ये कि जब आप इसको हाथ में कैरी करोगे तो बहुत ही प्रीमियम आपको फील होगा। इट्स क्वाइट अट्रैक्टिव। इसका कैमरा आपको 12 मेगापिक्सल्स का मिलता है, लेकिन 12 मेगापिक्सल इसका ये मतलब ये नहीं है कि आपको को लो क्वालिटी मिलेगा। बहुत ज़्यादा अमेजिंग इसका क्वालिटी है पिक्चर का। मेरे फ्रेंड ने भी परचेज़ किया, इसलिए मैंने भी इसको परचेज़ किया है। बहुत ज़्यादा ऑसम आपका व्यू आएगा अगर आप इसे पिक्चर क्लिक करते हो तो इसके रिलेटेड मैं कई सारे टॉपिक्स कवर करूँगा, सो वेट फॉर दैट। तो यहाँ पर वो लेफ्ट साइड में आता है वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन, एंड देन उसके बाद यहाँ पर साइलेंट बटन, एंड देन यहाँ पर है ये है पावर बटन।
डाउन साइड में है स्पीकर, एंड देन उसके बाद चार्जिंग पोर्ट, एंड यहाँ पर है, एंड देन दैट्स इट। सो इसका जो सेटअप प्रोसेस है वो मैं कंप्लीट कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम यहाँ पर कंज्यूम ना हो। तो जैसे आप इसको टर्न ऑन करेंगे तो एग्जैक्टली जो लुक है वो ऐसा आएगा। सो सेटअप प्रोसेस पूरा कंप्लीट करने के बाद जो एग्जैक्टली लुक है वो इस तरीके से आएगा, और यहाँ पर आईफोन 12 का पूरा सेटअप प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर मैं पासवर्ड से इसे अनलॉक कर देता हूँ। अनलॉक करने के बाद ये है हमारे आईफोन 12 का एग्जैक्टली लुक। तो पहली बात तो कहूँ तो यार ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील हो रहा है, और यहाँ पे इसका जो यूआई है इट्स क्वाइट अमेजिंग। A14 बायोनिक चिप आता है इसमें, और कुछ बोलने के लिए वर्ड्स ही नहीं है, बिकॉज एकदम स्मूथली इसका ओएस वर्क कर रहा है। एंड यहाँ पर जब सेटिंग्स में जाएंगे तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सेटिंग्स है यहाँ पर अवेलेबल मिल जाते हैं। सो इट्स क्वाइट एन अट्रैक्टिव। तो यहाँ पर इसमें जो बैटरी आता है वो 2800 समथिंग के आसपास आपको बैटरी आता है, यानी कि 2800 mAh के नियर बाय में अप्रॉक्सीमेटली। एंड देन इसके बाद यहाँ पर 12 मेगा पिक्सल्स के कैमरास है। एंड देन इसके बाद ये वाला जो वेरिएंट है, यहाँ पर आईफोन 12 के आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे। पहला है 64 GB स्टोरेज वाला वेरिएंट, और सेकंड है 128 GB वाला स्टोरेज का वेरिएंट। तो 60 ये वाला जो वेरिएंट है ये मैंने परचेज़ किया है 54,000 रुपीज़ में फ्लिपकार्ट से। इसमें 64 GB इंटरनल स्टोरेज है। अगर आप 128 GB इंटरनल स्टोरेज वाला आईफोन परचेज़ करेंगे तो उसका कॉस्ट आपको पड़ेगा 60,000 रुपीज़, और ये ऑफ़र है। जैसे ये ऑफ़र कंप्लीट हो जाएगा तो इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो मेक श्योर अगर आपको आईफोन 12 परचेज़ करना है तो दिवाली के पहले से, या तो दिवाली जब तक है 2021 का, तब तक आप इसे परचेज कर लो, तो आपको डिस्काउंटेड 54,000 रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। अदरवाइज इसका प्राइस बढ़ के 60,000 हो जाएगा, और 128 GB स्टोरेज वाले वेरिएंट का प्राइस वो बढ़ के 66 या 67,000 तक हो जाएगा। तो बेटर है अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो अभी आप इसको परचेज़ कर लीजिए, आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। दैट्स इज ऑल अबाउट। तो यहाँ पर ये तो सिर्फ इसका एक नॉर्मल सा अनबॉक्सिंग वीडियो था। अब इसके रिलेटेड मैं कई सारे टॉपिक्स कवर करूँगा, तो इसके लिए आपको जस्ट वेट करना है। तो इसके लिए मैं और भी आपको क्या क्या टॉपिक चाहिए इस आईफोन 12 को लेकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसके रिलेटेड मैं आपके जरिए ज़रूर टॉपिक कवर करूँगा। तो फिलहाल ये था इस आईफोन 12 का एक अनबॉक्सिंग वीडियो। आई होप यू लाइक इट। तो यहाँ पे मैं आपको फ्लिपकार्ट पे शो करके दिखा रहता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन किया है, एंड नाउ अभी यहाँ पर दिवाली का फुल ऑफर चल रहा है, इसलिए आपको 128 GB वाला वेरिएंट 60,000 रुपये में इजीली अवेलेबल मिल जाएगा, और ये है 64 GB स्टोरेज वाला वेरिएंट। तो मैंने जो परचेज़ किया है ये 54,000 रुपीज़ वाला आईफोन परचेज़ किया है, वो भी पर्पल कलर में। तो अभी से बात है, अभी तो अब जब तक दिवाली है तब तक इसका ऑफ़र है, उसके बाद इसका ऑफ़र बदली हो जाएगा, प्राइस बढ़ जाएगा। तो इस आईफोन 12 में आपको इतने सारे स्पेसिफिकेशन मिलते हैं, यानी कि 64 GB का रैम, A14 का बायोनिक चिप, और यहाँ पर रियर कैमरा इसके है 12 मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा भी इसका 12 मेगापिक्सल का है। डिस्प्ले इसमें आता है 6.1 इंच का सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले, और नेटवर्क्स ये सपोर्ट करता है 5G 4G 3G 2G। डुअल सिम है, एंड इट्स क्वाइट एन प्रैक्टिस। तो यहाँ पर आप इजीली डुअल सिम को आप अटैच कर सकते हैं, यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर अगर आप आईफोन 11 और आईफोन 12 दोनों के लिए आप कन्फ्यूज है कि कौन सा आपको लेना चाहिए, तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप आईफोन 12 के लिए जाएँ, बिकॉज आईफोन 11 में आई गेस 5G कनेक्टिविटी इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं करेगा। तो आईफोन 12 में आपको 5G कनेक्टिविटी ईजिली सपोर्ट करेगा। यहाँ पर क्लियरली मेंशन है 5G, तो आईफोन 11 में शायद 5G का सपोर्ट नहीं है। तो बेटर है अगर आप आईफोन 11 या 12 में से कंफ्यूज रहे तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा आप आईफोन 12 के लिए जाइए। तो यहाँ पर आपको 5G का कनेक्टिविटी इजीली मिल जाएगा। तो काफ़ी अमेजिंग सुपर प्राइस में मिल रहा है, चीप प्राइस में, तो आप इसे इजीली जाके फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते हैं, बिकॉज कुछ टाइम पीरियड के बाद इसका प्राइस बढ़ जाएगा। दैट्स इज ऑल अबाउट। तो गाइस ये था इस आईफोन 12 का एक अनबॉक्सिंग वीडियो एंड रिव्यू वीडियो। यहाँ पर इसके रिलेटेड मैं कई सारे टॉपिक कवर करूँगा, बट फिर भी आपको क्या क्या टॉपिक चाहिए इस आईफोन 12 को लेकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं इसके रिलेटेड टॉपिक ज़रूर कवर करूँगा। और अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन होता है, कुछ भी डाउट होता है इस आईफोन 12 को लेकर या कुछ भी वीडियो को लेकर, तो आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट पे विजिट कर सकते हैं और मुझे डायरेक्टली वहीं पे कांटेक्ट कर सकते हैं।
I hope you like this information. Thanks for watching. Have a good day.